हेलो फ्रेंड्स, सो एप 22 का फिक्स रोम आ चुका है जिसमें साउंड बग की प्रॉब्लम थी, वो सारी प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी है इस वीडियो में। तो पहले मैं इसके फीचर दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या वर्किंग है। जैसे कॉल रिकॉर्डिंग वर्किंग है एंड इंटरनेट हॉटस्पॉट का भी वर्किंग है, डेवलपर और एक्सेसिबिलिटी का भी ऑप्शन इसमें देखने को मिलेगा। मॉडल इसका एप 220B है, आप देख सकते हैं 2.5 इसका वर्जन बेस्ड है। एंड देख सकते हैं इसमें एक एक्स्ट्रा फीचर है, जैसे कि आप यहाँ पे डायल में क्या बोलते हैं इमोजी को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हॉटस्पॉट जैसे कि कुछ पासवर्ड भी रखना है तो आप इसको ऐड कर सकते हैं। एंड इसको इंस्टॉलेशन कैसे करना है, इसका स्टेप बाय स्टेप मैं फुल प्रोसेस बताऊंगा। रिकवरी कैसे इंस्टॉल करना है, इसका स्टेप बाय फुल प्रोसेस बताऊंगा। तो जैसे कि देख सकते हैं पहले मैं अपने फ़ोन को नॉर्मल कर लिया है। जैसे कि ये एकदम नॉर्मल हो चुका है, मैंने इसको एक बार फ्लैश कर दिया नॉर्मली। जैसे कि इसमें सेटअप करता हूँ, सेटअप करने के बाद अभी देख सकते हैं ये पूरा नॉर्मल हो चुका है। पहले मैं ब्राइटनेस धीमे कर देता हूँ जैसे कि स्क्रीन में आपको प्रॉपर दिख पाए। अभी देख सकते हैं कि इसमें कोई सा भी अदर एप्लीकेशन और कोई सा भी फीचर इंस्टॉल नहीं है। जिस जियो एप्लाइन की एप्लीकेशन है, ये एकदम लेटेस्ट वाला वर्जन है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको मैं एक बार रिकवरी भी आपको दिखा देता हूँ कि इसमें कोई सी भी अभी कस्टम रिकवरी भी इंस्टॉल नहीं है। हम क्या करेंगे, पूरा सेटअप सेपरेट वीडियो है कि इसीलिए हम पूरा सेटअप इसमें इंस्टॉल करके आपको दिखाएंगे। तो अभी देख सकते हैं ये रिकवरी पर बूट हो रहा है एंड देख सकते हैं इसमें नॉर्मल वाली जो स्टॉक रिकवरी होती है वही है। अभी पहले क्या करते हैं, इसको पावर ऑफ करते हैं। अभी क्या करते हैं, अभी हमें सेकंड फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी जिससे आप इसको फ्लैश करेंगे। अभी क्या है, दो फाइलों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। पहले ये ऊपर जो हमारा रोम है मॉडिफाइड, और ये क्या है कस्टम रिकवरी हमारी एप 220B की। तो क्या करेंगे, पहले जो ये कस्टम रिकवरी इसको हम क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन है, सिंपल से हमें इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे हमें एक्सट्रैक्ट हेयर कर देना है, तो जैसे यहाँ पर फ़ोल्डर है, अभी इस फ़ोल्डर को क्या करना है, आपको कॉपी करके जो है बाहर पेस्ट कर देना है। ये जो इस पूरे फ़ोल्डर को आपको कॉपी करना है एंड यहाँ पर बाहर पेस्ट कर देना है। बाहर पेस्ट कर देने के बाद पहले जैसे मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा यहाँ पर फ़ोल्डर है रिकवरी एप 220B के नाम से। अभी सिंपल से हमारा इतना काम खत्म होने के बाद अभी ये जो है टर्मक्स में आपको क्यूडल का सेटअप कंप्लीट होना चाहिए, ये नहीं तो ये स्टेप वर्किंग नहीं होगा। सबसे पहले आप क्यूडल सेटअप की वीडियो देख सकते हैं जो कि मैंने अपने चैनल पे अपलोड की है एंड मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है। सबसे पहले क्या करना है, आपको ओटीजी वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। जैसे कि ओटीजी ऑप्शन हमारा इनेबल है, तो पहले आपको एक ओटीजी की ज़रूरत पड़ेगी एंड ज़रूरत पड़ेगी आपको एक अच्छी डाटा केबल की, जो कि डाटा ट्रांसफरिंग केबल होनी चाहिए, नॉर्मल डाटा केबल नहीं होनी चाहिए। जैसे कि जिसमें 4 वायर्स होती हैं, तो वही आपको केबल चाहिए। आप शॉप में जाके बोल भी सकते हैं कि हमें डेटा ट्रांसफरिंग वाली केबल चाहिए। अभी क्या करते हैं, जियो फ़ोन की एक बार बैटरी रिमूव करके एक बार लगाते हैं एंड जो है स्टार और हैश की प्रेस करके हम ये केबल को कनेक्ट कर देंगे। जैसे कि हमने कनेक्ट किया एंड फ़ोन हमारा एक बार ब्लिंक हुआ। अगर एक बार फ़ोन ब्लिंक नहीं होता है तो आप 1-2 बार ट्राई कर सकते हैं, हो जाएगा। अभी क्या करना है, टर्मिनल्स में हम टाइप करेंगे ./QDL एंड देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो है पॉपअप आ चुका है एपीआई का एंड देख सकते हैं फ़ोन हमारा सक्सेसफुली जो है कनेक्ट हो चुका है ईडीएल मोड पे। अभी क्या करते हैं, पहले हम इसमें रिकवरी फ्लैश करें कस्टम वाली, तो इसको बैकग्राउंड में रखना है एंड जो क्या करना है, इसका जो है ये रिकवरी है, इसको लॉन्ग प्रेस करना है। इसका जो पैथ है आपको कॉपी करना है, आपको ध्यान समझना है, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। सिंपल से इसका जो पैथ है इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद अभी यहाँ पर क्या करते हैं, ये जो स्लाइड हो रहा है तो सिंपल इससे स्लाइड करना है एंड यहाँ पर आपको टाइप करना है ./QDL हाइफन डेबग हाइफन में स्टोरेज एमएमसी एंड हाइफन हाइफन इंक्लूड। इतना टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर इसका पैथ को पेस्ट करना होगा। एक बार स्पेस देके, जैसे कि एक बार हमने यहाँ पे स्पेस दिया, स्पेस देने के बाद सिर्फ एक स्पेस देना है एंड यहाँ पर इसका पैथ पेस्ट कर देना है। पैथ पेस्ट कर देने के बाद अभी क्या करना है, अभी चलना है रिकवरी वाले फ़ोल्डर के अंदर एंड ये फायर है ईएमसी फायरहाउस 8909 डीडीआर एमबी वाली फाइल है, इसका भी आपको पैथ कॉपी करना है। ये जैसे कि पैथ है, इसमें जूम करके भी दिखा रहा हूँ, इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद सिंपल से अभी यहाँ पर जाना है टर्मक्स में एंड यहाँ लास्ट में आपको एक बार स्पेस देकर इसे भी यहाँ पर पेस्ट कर देना है। सिंपल जैसा कर रहा हूँ आपको वैसे ही करना है, कोई से भी चेंजेस नहीं करना है। सिंपल से अभी दोबारा जाना है एंड राव प्रोग्रामर 0xml ये वाली फाइल को भी आपको लॉन्ग प्रेस करके प्रॉपर्टीज़ पे जाना है, पैथ पे जाना है, कॉपी करना है। कॉपी कर देने के बाद आपको यहाँ पर इसे एक बार स्पेस देके पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर देने के बाद अभी क्या करना है, ये जो पैच वाली फाइल है ये हमारी लास्ट फाइल है। सिंपल इसको प्रॉपर्टी पे जाना है एंड यहाँ पर कॉपी करना है। कॉपी कर लेने के बाद अभी यहाँ पर हमें लास्ट में एक बार स्पेस देके इसे भी यहाँ पर पेस्ट कर देना है।
जैसे कि पेस्ट हो चुका है। अभी हमारा कमांड जो है प्रॉपर कंप्लीट हो चुकी है एंड हम इसको सेल करेंगे। जैसे कि सेल किया एंड देख सकते हैं हमारी जो कमांड है वो चल चुकी है एंड जो हमारा जियो फ़ोन में है रिकवरी फ्लैश होना स्टार्ट हो गया है। रिकवरी हमारी फ्लैश हो रही है। तो मैं बता देता हूँ कि ये सिर्फ F220 मॉडल पर ही वर्क करेगा। अभी आपको 120 मॉडल दिख रहा होगा तो इसके पीछे का एक रीज़न है कि इसमें क्यों फ्लैश कर रहा हूँ। ये मेरे पे वर्क करेगा, आपके उसमें वर्क नहीं करेगा। आपको सिर्फ F220 में ही फ्लैश करना है। अभी देख सकते हैं हमारा फ्लैश हो चुका है एंड क्या करेंगे, फ़ोन को हम साइड करते हैं, डेटा केबल को भी हम साइड कर देंगे। इसका हमारा काम खत्म हो चुका है। अभी क्या करते हैं, जैसे कि देख सकते हैं फ़ोन हमारा ऑन हो रहा है, तो सिंपल से इसको ऑन नहीं होने देना है। ऑन हो भी जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, पहले हमें इसको रिकवरी पर दिखाते हैं कि हमारा रिकवरी जो है फ्लैश हुआ है कि नहीं। अभी देख सकते हैं रिकवरी हमारा सक्सेसफुली फ्लैश हो चुका है। तो हमारा पहला स्टेप तो कंप्लीट हो चुका है एंड अब क्या करना है, अब जो मैंने दूसरी आपको फ़ाइल दिया था, सिंपल से आपको क्या करना है, उस फ़ाइल को जो है आपको एक्सट्रैक्ट करना होगा अपने एक एसडी कार्ड पे। तो सब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि हमारा सेकंड वाला फ़ोन है एंड क्या करना है, इस पर वो आपको जियो फ़ोन वाली जो रिकवरी है उसको जो दूसरी वाली फ़ाइल है उसको क्या करना है, यहाँ पर इसको बाहर रखना होगा। जैसे कि ये वाली फ़ाइल है, आपको फ़ाइल में जब प्लस चाहिए होगा बिना एक्सट्रैक्ट करके आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा। जैसे कि ये है, तो इसको क्या करना है, आपको एक बार ओपन करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो क्लॉक पर मोड इसके अंदर दिखेगा, सिंपल से आपको यहाँ से इसे कॉपी करना है। कॉपी कर लेने के बाद आपको यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना है। जैसे मैंने ऑलरेडी पेस्ट करके रखा हुआ है तो यहाँ पर ऐसा आ रहा है, तो आपको पेस्ट कर लेना है। जैसे कि ये क्लॉक पर मोड, आपको जो सेकंड वाली फाइल है उसके अंदर से आपको इसको बाहर पेस्ट करना है, मेमोरी कार्ड के बाहर ही एकदम। पेस्ट कर देने के बाद अब इस मेमोरी कार्ड को आपको जियो फ़ोन में डालना है। आई होप आप समझ रहे होंगे। सिंपल से इस मेमोरी कार्ड को हम अपने जियो फ़ोन में इंसर्ट करेंगे। जैसे कि ये हमारी मेमोरी कार्ड है एंड जियो फ़ोन में हम इसे इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट करने के बाद अभी क्या करते हैं, हम चलते हैं रिकवरी पे। रिकवरी पे आने के बाद अभी मेरी रिकवरी पे बूट हो रहा है। मैं कोई सा भी स्टेप मिस नहीं करूँगा, स्किप नहीं करूँगा। आपको क्या करना है, आपको वाइप एंड फॉर्मेट ऑप्शन पे आना है एंड जो यहाँ पर क्लीन टू इंस्टॉल ये वाला ऑप्शन दिख रहा है, सिंपल से यहाँ पर आपको रेड की प्रेस करनी है एंड यस कर देना है। एंड देख सकते हैं ये हमारा जो है क्लीन हो रहा है। एंड मैं एक चीज़ बता देता हूँ, कस्टम रिकवरी में रेड की प्रेस करने पर ओके बटन होता है, रेड की आपकी ओके बटन होती है। तो अब क्या करना है, ये हमारा फॉर्मेट हो चुका है। अब क्या करना है, बैकअप एंड रिस्टोर ऑप्शन पे जाना है एंड सेकंड ऑप्शन रिस्टोर पर क्लिक करना है। रिस्टोर फ्रॉम एसडी कार्ड पे जाना है एंड ये हमारे ऊपर वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पे जाने के बाद आपको यस कर देना है। सेम ऐसा ही आपको करना है, तभी आपके फ़ोन में ये इंस्टॉल होगा एंड सारे बग्स इसके फिक्स होंगे। जैसे कि मैं आपको इंस्टॉलेशन के बाद मैं आपको रिव्यू दूंगा, तो इसके लिए आपको वेट करना होगा 4 से 5 मिनट तक का एंड ये इसको इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगता है। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा रहा हूँ, इस वजह से मेरे जल्दी इंस्टॉल हो रहा है। एंड ये हो गया एंड अभी क्या करना है, ऐसे कुछ लिखाने के बाद आपको रेड के ऊपर वाली की प्रेस करनी है, बैक करना है एंड क्या करना है, आपको रिबूट सिस्टम नाउ पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने में अभी हमारा फ़ोन जो है ऑन हो रहा है। मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ जिससे आपका टाइम भी वेस्ट ना हो। हमारा फ़ोन लगभग ऑन हो ही चुका है। ऑन होने के बाद अभी हमारा फ़ोन सक्सेसफुली ऑन हो चुका है एंड अब हम देखते हैं कि हमारे फ़ोन में क्या चेंजेस है। जैसे देख सकते हैं ये हमारी जो सेटिंग है नॉर्मल दिख रही है, ये नॉर्मल नहीं है, इसमें अंदर आपको हॉटस्पॉट का फीचर दिखेगा, डेवलपर ऑप्शन दिखेगा, एक्सेसिबिलिटी दिखेगा एंड वो सारे फीचर दिखेंगे जिस जो आपके नॉर्मल फ़ोन में देखने को नहीं मिलते हैं। अभी देख सकते हैं ये हमारा, और सबसे बड़ी चीज़ जो है हमें साउंड साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी, तो साउंड बग भी हम इसमें दिखाएँगे। एक पहले हम थोड़ा-सा भी फीचर का रिव्यू कर लेते हैं। एंड जो हमारा कॉल रिकॉर्डिंग वो भी प्रॉपर्ली वर्क कर रहा था, तो सिंपल से अभी क्या करते हैं, अभी चलते हैं साउंड में। साउंड में क्या है कि अभी इसमें एक चीज़ और आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा, इसके जो ऑटो अपडेट्स हैं वो भी ब्लॉक हैं, तो आपको आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। एंड साउंड में आपको दिखाता हूँ, जैसा कि साउंड आप सुन पा रहे हैं प्रॉपर्ली वर्किंग है। एंड जो अलार्म वाला है वो भी मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ, जैसे ये भी हमारा प्रॉपर्ली वर्किंग है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।